कल मेरी गाड़ी में एक प्रॉब्लम आ गई थी एसी में। जब मैं कल कहीं बाहर गया था तो मैंने एसी लगाया, तो एसी के जो एसी का ब्लोअर होता है, जो मोटर होती है, इससे एकदम से आवाज़ आने लग पड़ी। तो मैंने सोचा कि इसका क्या होगा, क्या प्रॉब्लम होगी। तो मैंने एक मिनट मैं आपको भी चेक करवाता हूँ। जैसे कि अभी मैंने चाबी ऑन पे कर रखी है, अभी आप देखना, ये देखिए अभी 2 पे कम है, ये 3 पे देखो, ये देखो। सो मैंने ये इसके बाद इसका ये जैसे आवाज़ 2 पे कम है, 1 पे कम है और इस पर ख़त्म। तो मैंने आइडिया लगाया कि आवाज़ यहाँ से आ रही थी। तो अभी मैं इसकी तरफ मोटर वगैरह देता, तो शायद इसमें कुछ फंस गया हो, पत्ता वत्ता या कोई कचरा वगैरह। सो अभी इसको खोल के रिपेयर करेंगे। सो पूरी रिपेयरिंग, जो इसको पूरी मोटर की क्लीनिंग करेंगे, इसकी पूरी वीडियो जो है वो आपको वीडियो सेक्शन में मिल जाएगी मेरे चैनल में। सो मेरे चैनल में जाके आप पूरी इसकी वीडियो देख सकते हैं कि मैंने ये एसी वेंट जो मोटर से आवाज़ आ रही है उसका क्या सोल्यूशन किया। थैंक यू।